यस टुडे विल रिवाइज चैप्टर कंट्रोलिंग चैप्टर नंबर 8 रिवीजन हम लास्ट चैप्टर से स्टार्ट कर रहे हैं बिकॉज पहले जो तीन चैप्टर्स थे वो आपके वीडियो वन सिलेबस में आ गए थे अभी उसकी रिवीजन इतनी नहीं चाहिए होगी जो उसके बाद हमने नेक्स्ट 5 चैप्टर्स किए हैं अपने सिलेबस के हम उसका लास्ट बिकॉज रिसेंटली आप चैप्टर ये वाला किया हुआ है इसलिए हम कंट्रोलिंग से स्टार्ट करेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल आई वॉन्ट टू नो द मीनिंग ऑफ कंट्रोलिंग इट वुड बी बेटर कि अगर आपके सामने नोटबुक्स ना खुली हुई हो इट वुड बी बेटर और आप जब मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं तो आप जितना आता है या जितना याद है आप वो बोलो ना कि मैं पूछूं आप नोटबुक जो है वो देखो और आंसर कर दो उससे कोई यूज नहीं होगा जितना आपको आता है आप उतना बताओगे ठीक मैं कर दूंगा लोगों को यस कनिका Controlling refers to the process of comparing the actual performance with the standard performance. And and then removing the deviations, negative deviation that come in them and make corrections. Yes, it is a process of measuring the actual performance with the standard outputs, and then finding the deviations. Then taking such remedial measures so that the deviations can be removed. ये दोबारा ना हो. So it is a process of measuring the actual performance and then comparing it with the standards which we have set earlier and then finding the deviation, analyzing those deviations and taking such steps so that the deviations should not be repeated. Fine. इसके बाद फीचर्स कौन बताएगा मेरे को फीचर्स ऑफ कंट्रोलिंग एनी वन फीचर वसुंधरा प्रोसेस इट इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस यस फर्स्ट फीचर इज इट इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस हाउ इट इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस As it includes continuous revision of standards and continuous review of the performance. Yes, continuously the actual performance is being measured and compared with the standard. ये काम चलता ही रहता है लगातार planning हो रही है controlling हो रही है planning हो रही है controlling जो जो target set किए हैं उसके साथ actual performance को compare किए जा रहे हैं actual performance भी हर time पे हो रही है और comparison भी जो है वो हर time पे हो रहा है that is why controlling जो है it is a continuous process. Gurleen It is an all pervasive. It is all pervasive as it is required everywhere, whether it is a profit earning organization or non-profit organization, or in any function of the management. Yes. It is required everywhere. It is required everywhere in every type of organization, business organization, non-business organization, a religious organization, political party, family function. Everywhere, controlling is required, and it is required at every level of. Management also, whether it is top level management, it is lower level management, it is middle level management, every will be required. Harshita Arora? Sir, it is looking ahead. It is looking ahead, yes. How? Sir, because जो भी हम deviations होते हैं उनको remove करते हैं ताकि अगर future में कोई problem आए तो वो ना हो दोबारा. बिल्कुल. We take remedial steps in controlling so that in future the deviations should not be repeated. Means we are looking at the future, so it is forward looking. Good. Vasundhara. Sir, it is action oriented. It is action oriented. It is goal oriented as controlling focuses that the resources are used in an efficient manner, and it works. So it aims at doing the work according to plan as it focus on the fulfillment of work. Yes, it is action oriented because actions are to be taken on the basis of analysis, on the basis of deviation we found, whether we have to revise the standards or we have to boost ourselves so that our actual performance is better. So the direction of the controlling is oriented towards the actions. Anything else in features? Anything else? Sundara, one more point. It is backward-looking function.
it is backward looking also. Yes, forward looking ko sahi, backward also. How it is backward? As it measures and compare the actual performance with the standard set in the past. Yes, so comparing the actual performance, today's performance, with the standards which have been set in the past. So for comparing it, actual performance, we take into account the standards. Standards were set in the past. It means it is backward looking also. Right? Or the point hai? Okay. Next topic is importance of controlling. Importance. Anyone else? Still anyone else? Anyone else again? वही पांच सात साथ ही खड़े होते हैं. रेडिवेंशी. Yes, sir. Judging accuracy of standards. Judging accuracy standard. Explain by you. So it helps in judging the journal standard, whether it is above, whether the standards that are set is above the journal standard or less than the journal standard, or if it is not accurate as the journal standard set, so they can be changed according to the situation of organization. Not necessary that every time when we compare the actual performance with the standard output, the actual performance is less. हो सकता है कि स्टैंडर्ड ही है जो हमने वही सेट ना किए. कंट्रोलिंग हेल्प्स इन द जजमेंट ऑफ द स्टैंडर्ड्स आल्सो. व्हिच एवर स्टैंडर्ड्स वी आर सेटिंग, स्टैंडर्ड्स ओके हैं कि नहीं है. एक्चुअल परफॉर्मेंस तो हम कर ही रहे हैं, मेजर कर रहे हैं उसको, है ना. सपोज हम उसने भी एग्जाम्पल यही दिए, जब मैंने चैप्टर ये वाला करवाया था कि मेरी जो परसेंटेज देने की एबिलिटी है वो 60% है, मेरा कैलिबर इतना है कि आई कैन स्कोर ओनली 60% ऑफ मार्क्स. तो जो मैं अपना टारगेट सेट करूंगा ना वो 60 के आसपास होना चाहिए, 62, 63, 65. नो डाउट 60 से कम नहीं होना चाहिए, लेकिन वो 60 की रेंज में होना चाहिए कि मेरे लिए वो चैलेंजिंग भी हो और अचीवेबल भी हो. मैं करता हूँ 65 इस बार ना, मैंने 65% मार्क्स लिए PT2 में, मैं ये मान के चलता हूँ. आजकल की जो मेरी तैयारी है ना वो 60% की है, मेरी कैपेबिलिटी आज की डेट में 60% की. अगर आज मेरी 60% है और मैं टारगेट रखू 90% का आज ही, तो हो सकता है कि मैं अभी दो हफ्ते में ना कर पाऊँ. मैं टारगेट सेट करूंगा कि मेरी तैयारी 60 की है, लेकिन मैं ना 65% या 70% मैं मार्क्स लूंगा, सो दैट कि मेरे लिए अचीवेबल भी हो और मेरे लिए थोड़ा सा चैलेंजिंग भी हो. अगर मैं 90% रख लूंगा तो चाहे मैं यहाँ पे 70% मार्क्स ले लूँ, तब भी मैं 90 से कम ही हूँ. एक्चुअली यहाँ पे प्रॉब्लम मेरे एक्चुअल परफॉर्मेंस में नहीं है, वो तो मैंने इंक्रीज कर ही दी है. एक्चुअली यहाँ पे जो प्रॉब्लम है वो मेरे स्टैंडर्ड में है. मैंने स्टैंडर्ड ही ऑब्जेक्टिव ही इतना हाई सेट कर लिया था कि मेरी एक्चुअल परफॉर्मेंस वहाँ मैं किसी हाल में इतनी जल्दी कर ही नहीं सकती थी. और अगर मैं ये टारगेट मैं 70 रखता तो मैं उसको अचीव कर लेता जितनी मैंने मेहनत करी थी. सो कंट्रोलिंग हेल्प्स इन द जजमेंट ऑफ स्टैंडर्ड्स आल्सो, नॉट ओनली फाइंडिंग द डेविएशन इन द एक्चुअल परफॉर्मेंस but also helps in the judgment of standards ki whether those have been set accurately or not. Right? Tanvir. Controlling helps in coordination as when control in the controlling process standards are set up, so the managers and subordinates work together, coordinate together to for the achievement of the goals, organizational and departmental goals. Yes, good point. It helps in the coordination also, because all the actions of the individuals and all the actions of departments are oriented towards that goal. And when the goal is to be achieved, all the departments and all the employees should have coordination among them. Coordination hai, tabhi to kaam hoga. और जब इनको पता है कि हमारी जो परफॉर्मेंस है वो चेक होनी है, बाद में वो कंपेयर होनी है, तो कोऑर्डिनेशन से ही वो काम करेंगे, तभी टारगेट अचीव होगा. तो कोऑर्डिनेशन हेल्प्स इन ब्रिंगिंग द कंट्रोलिंग हेल्प्स इन ब्रिंगिंग द कोऑर्डिनेशन अमंग द एम्प्लॉइज. यस सुंदरा. सर, इट शोस ऑर्डर एंड डिसिप्लिन.
It ensures order and discipline by keeping a close check on the employees. It helps to minimize the dishonest behavior of the employees. For example, the company can use CCTV cameras for maintaining order and discipline. It helps in bringing the order and discipline in the organization because it keeps a regular check on the employees. Yes, Harshita. Controlling helps in motivating the employees. In motivating the employees. Employees. How? So, ki agar target hamara achieve ho jata hai, to wo motivated feel karte hai. Yes, because when we compare the actual performance with the standard set and target is achieved, the employees feel motivated. Agar suppose yahan mein 60% meri aaj preparation thi, main target rakha 70%, to agar meri 70% marks aa gaye, to main motivated feel karunga. 70% मेरे आ गए हैं, जो अगली बार एग्जाम आएंगे ना मेरे पीटी प्री बोर्ड 1 के, तब मैं 80% टारगेट अचीव करने की कोशिश करूंगा, मैं मोटिवेटेड सा फील करूंगा बिकॉज मेरा रिजल्ट जो है वो आ गया. ठीक, एनीथिंग एल्स दिव्यांशी? सो कंट्रोलिंग हेल्प्स इन अचीवमेंट ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स. हेल्प्स इन द अचीवमेंट ऑफ द बिजनेस गोल्स. यस, कैसे? एक्सप्लेन कर दीजिए, दो लाइन बता दीजिए मुझे. Sir, by controlling, we are able to detect any kind of deviations that are in our performance, and we take corrective action so that in future we cannot repeat that same mistake. So it helps in achieving the objectives. Yes, the objectives are achieved in a better way when controlling is done, when the actual performance is compared with the standard set. Because फिर उसके हिसाब से हम काम करते हैं, और अगर deviations आ जाए तो we try to remove those deviations and then we achieve the business objectives. Sundara? Helps in efficient use of resources. Helps in efficient use of resources. How? It minimizes the wastage and spoilage of resources, and it ensures that the activity is done with predetermined standards. Next is limitations. Limitations of controlling. इसके पॉइंट्स बोल दीजिए. अर्शिता. Difficulty in setting qualitative standards. Yes, difficulty in setting qualitative standards. Explain करो बेटा. सर कि हम जो हमारे हम कितने हमने यूनिट्स बनाने हम ये तो कह सकते हैं, बट कि qualitative standards mean which can't be measured, which can't be measured, na? Bolo Harshita. Theek hai point aapka, galat nahi. Sir ki hum ye nahi ensure kar sakte ki means it becomes very difficult to set qualitative standards, है ना? मैं ये कहूँ कि मैंने इतने marks जो है अपने increase करने हैं, मेरी preparation 60% की है, मैंने 70% कर दिया. These can be measured. 10% मैंने increase करना है. But certain things are such in the objectives which can't be measured, है ना? मैं कहूँ कि मैंने एम्प्लॉय सेटिस्फेक्शन इंक्रीज करनी है. हाउ कैन आई मेजर दैट एम्प्लॉय सेटिस्फेक्शन? हाउ कैन आई मेजर द कस्टमर सेटिस्फेक्शन? अदरवाइज मेथड्स आर देयर, इनडायरेक्टली मेथड्स आर देयर, डायरेक्टली वी कांट मेजर दैट आवर कस्टमर्स आर सेटिस्फाइड और आवर एम्प्लॉयज आर सेटिस्फाइड. सो दीज आर क्वालिटेटिव स्टैंडर्ड विच कांट बी मेजर, और विच आर मेजर्ड इन अ वेरी डिफिकल्ट वे. क्वालिटेटिव स्टैंडर्ड सेट करना, सेल इंक्रीज करनी है इतने परसेंट करनी है, प्रॉफिट इंक्रीज करनी है इतने परसेंट करनी है, दैट इज एन इजी टास्क. बट टू सेट द क्वांटिटी स्टैंडर्ड इज वेरी डिफिकल्ट टास्क. हम कहते हैं हमने कस्टमर्स जो है उसकी वो सेटिस्फेक्शन लेवल को इंक्रीज करना है. वी कांट मेजर द कस्टमर्स लेवल सेटिस्फेक्शन. हम कर नहीं सकते हैं. हम एक तरीके से कर सकते हैं या क्या, कस्टमर्स की कंप्लेंट्स कम हो रही है. अगर कस्टमर की कंप्लेंट्स कम हो रही हैं तो उस केस में हम कह सकते हैं कस्टमर का सेटिस्फेक्शन लेवल जो है वो इंक्रीज हो गया. बट यहाँ पे डिफिकल्टी ये है कि एवरी टाइम
a dissatisfied customer doesn't complain. जरूरी नहीं वो कंप्लेन करेंगे ना कर, पिछली बार हमारे सपोज 10 कस्टमर्स ऐसे थे जिनको प्रॉब्लम आई है ना, इस बार और उसमें से 5 जनों ने कंप्लेंट करी, हम कहते हैं कि हमने ना कंप्लेंट्स कम करनी है, हमने कंप्लेंट्स कम करनी है। अगली बार सपोज 20 जनों को प्रॉब्लम आई लेकिन सिर्फ 4 ने ही कंप्लेंट करी, मान लेते देखा जाए तो कंप्लेंट्स तो बड़ी है, कंप्लेंट्स नहीं प्रॉब्लम्स बड़ी है, कंप्लेंट्स कम हुई है। पहले 10 में से 5 जो थे वो कंप्लेंट कर रहे थे, अब कंप्लेंट सिर्फ 4 ने करी है लेकिन प्रॉब्लम 20 को आई थी, देखा जाए तो प्रॉब्लम तो बड़ी है लेकिन कंप्लेंट कम नहीं की है, तो लग रहा है कि शायद हमने सही कर दिया है काम, है ना। तो क्वांटिटी स्टैंडर्ड्स में है वो सेट करने बड़े डिफिकल्ट बन जाते हैं। अगर तो कंट्रोलिंग में हम क्वांटिटी स्टैंडर्ड सेट कर रहे हैं इट इज ठीक, अदरवाइज इट इज वेरी डिफिकल्ट। कनिका, restricts the development of personnel, as in controlling a regular check is made on the people, example CCTVs, as a regular check is made on them, so they restricts to develop and implement their own plans to work. ठीक है, regular checks सा रहता है और जो employees है ना वो थोड़ा मतलब कह सकते हैं कि फंसे फंसे से महसूस करते हैं कि every time we are under camera or we are under observation, और इम्प्लॉई जो है वो उस हिसाब से फिर वो काम नहीं कर पाते। यहाँ पे जब आप ऐसे इसको पॉइंट पे लिखोगे ना तो सीसीटीवी की एग्जांपल जरूर लेना, इससे एक्सप्लेन करना इजी हो जाता है। अदरवाइज एवरी टाइम व्हेन द एम्प्लॉईज आर कंपेयर्ड, ये भी एक एग्जांपल ही है कि इम्प्लॉईज जो है वो उस हिसाब से काम नहीं करते। हर काम के बाद अगर इम्प्लॉईज को कंपेयर करें या तो कि दूसरे इम्प्लॉई के साथ या फिर अपने टारगेट के साथ, तो इम्प्लॉईज जो है थोड़ा सा फील करते हैं इस बात पर कम से लिमिटेशन होते हैं थोड़ी बात। Controlling is a very costly process because this process involves a lot of investment of time and money, because it involves setting standards, analyzing the standards, and then taking corrective actions. So these steps involve investment of money. So it gives rise to another limitation that small businesses cannot afford the controlling process. Yes, very good. Because it is a time-consuming process, and when time-consuming, so it is a costly affair also. अगर अब यहाँ पे सिस्टम एग्जांपल ले लेंगे, तो उसकी इन्वेस्टमेंट चाहिए होगी। तो जो small businessman है, he will not be in a position to afford that. Or be fine. बस एक और एक पॉइंट रहता है, रेजिस्टेंस जो है कंट्रोल ओवर एक्सटर्नल, बोलिए मैंने हैंड रेज देखी, बोलिए बोलिए, कंट्रोल ओवर एक्सटर्नल फोर्सेस, ऑडिबल नहीं हुआ आप, कंट्रोल ओवर एक्सटर्नल फोर्सेस, कंट्रोल, हाँ लिटिल कंट्रोल ओवर एक्सटर्नल, लिटिल कंट्रोल ओवर एक्सटर्नल फोर्सेस, बिल्कुल ठीक है भाई, लिटिल कंट्रोल ओवर कई चीजें बिजनेस के बाहर बिजनेस का वहां पे कंट्रोल ही नहीं, जिससे हम चैप्टर नंबर 3 बिजनेस एनवायरनमेंट पढ़ा हुआ था, सम थिंग्स आर सच व्हिच आर बियॉन्ड द कंट्रोल ऑफ द बिजनेस, है ना, गवर्नमेंट पॉलिसी चेंजेस है, इंक्रीजिंग द चेंज इन द लेवल ऑफ इनकम ऑफ कस्टमर्स है, कंपटीशन लेवल है, ये ऐसी चीजें हैं जिसको बिजनेस कोई कंट्रोल नहीं, और ये चीजें जो है हमारी कंट्रोलिंग को डिफिकल्ट बना देती है। ठीक है, एक पॉइंट है रेजिस्टेंस टू एम्प्लॉई, रेजिस्टेंस ऑफ एम्प्लॉई, एम्प्लॉईज ऑलवेज रेजिस्ट, एम्प्लॉईज दे डोंट फील कि हमें कंपेयर किया जाए, दे डोंट कंपेयर, आप भी एग्जाम देने तक आप ठीक हो लेकिन आपको भी वहां मुश्किल होती है जब बोर्ड के ऊपर लिख दिया जाए फर्स्ट ये है, सेकंड ये है, थर्ड ये है, तो फर्स्ट वाले को अच्छा लगता है बस, सेकंड वाले को भी अच्छा नहीं लगता वो, क्योंकि उसके ऊपर फर्स्ट होता है ना, इसलिए उसके पेरेंट्स सेकंड वाले के पेरेंट्स फर्स्ट वाले से कंपेयर करते हैं, थर्ड वाले के पेरेंट्स फर्स्ट वाले से और सेकंड वाले से कंपेयर करते हैं, और जिनका नाम नहीं होता उनको जो हाल होता है आपको बताइए, जब उसका नाम आ सकता है बोर्ड पे तेरा नाम क्यों नहीं आ सकता, वो भी तेरी से लिए, वो भी तेरा ही दोस्त है, वो दिखता तो है नहीं पड़ता है, मार्क्स वगैरह कैसे लिए, सो बातें होती है ना, यू पीपल आल्सो डोंट लाइक कि कंपेयर किया जाए, नहीं, और सारी क्लास में एक ही बच्चा होता है, होता वो भी सेटिस्फाइड नहीं है, वैसे सेटिस्फाइड वो नहीं होता जो फर्स्ट आया होता, फर्स्ट वाला भी देख रहा सेकंड वाला कितनी दूर है, वो देख रहा होता अगली बार उसको पीछे जो करना होता है और पीछे करना होता है,
और सेकंड वाला देखा होता है मेल बैठा होगा फर्स्ट वाला भी, थर्ड वाला फर्स्ट पर सेकंड वाला दोनों को देखा होता है। मतलब इम्प्लॉयज भी ऐसे ही हैं, वो भी इसको अच्छा नहीं मतलब समझते कि हमें कंपेयर किया जाए, चाहे किसी के साथ किया जाए चाहे एक स्टैंडर्ड से किया जाए, वो चाहते हैं कि हम फ्रीली जो है वो थोड़ा सा काम करें। सो दे ऑलवेज रेजिस्ट टू दिस, रेजिस्ट टू द टेक्निक्स ऑफ कंट्रोलिंग। ठीक है, ये आपका चैप्टर था कंट्रोलिंग का, और डेली हम एक चैप्टर रिवाइज किया करेंगे। अगला जो हम चैप्टर रिवाइज करेंगे दैट विल बी चैप्टर नंबर 7, दैट इज डायरेक्टिंग। डायरेक्टिंग ही है, डायरेक्टिंग ही है ना सेवन चैप्टर। yes, वो हम अगली बार जब आपकी क्लास होगी, अगली क्लास आपकी है सैटरडे, सैटरडे को हम वो रिवाइज करेंगे। ठीक है, उसकी आप प्रिपरेशन करके आना। और नेक्स्ट जो आपका पीरियड है अकाउंट्स का, आपका आप कल छुट्टी है आपको, वैसे ही सैटरडे जो है वो आपका अकाउंट्स का पीरियड नहीं है, उसके बाद संडे आ जाएगा। एक आध दिन में अपने वो सम्स कर लेना अदर देन कैश वाले शेयर्स में से। और रिवीजन के लिए आप एडमिशन ऑफ पार्टनर जो है उसकी प्रॉब्लम वो सॉल्व करके आना, उसकी प्रॉब्लम भी सुनी जाएगी। ठीक है, जो आप चैप्टर अपना रेडी करके आओगे, मैं डेली आपको चैप्टर एक बताया करूँगा, उसके मेन मेन सम जो है वो आप कर लिया है ना। चाहे हम चैप्टर दो, एक चैप्टर को दो दिन में करें या एक चैप्टर को एक दिन में करें, वो डिपेंड करेगा चैप्टर कितना है, बड़ा है या छोटा है। अभी आपके लिए सिर्फ एडमिशन चैप्टर जो है वो आपने करना है, और आपने उसको मंडे आके डिस्कस करना है। मंडे पहले हम अदर देन कैश वाली प्रॉब्लम आपकी सॉल्व करेंगे, उसके बाद एडमिशन को रिवाइज करेंगे। ठीक है, चलें आप। हाँ जी तनवीर सर, वो वेबिनार की टाइमिंग्स पूछनी थी, वो जो सैटरडे है। वेबिनार की टाइमिंग जो है वो आपको लिंक आएगा उसका, वो 1 o'clock होगी, 3rd को 1 o'clock, और लिंक आपको आ जाएगा उसका। ठीक है, मैम एंड द मीटिंग प्लीज।